खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी, बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन ये ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए डॉक्टर के पास नहीं जाते। हमारे ही किचन में कई ऐसे नुस्खे छिपे होते हैं जिससे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम के रामबाण ये 15 घरेलू नुस्खे। पहला घरेलू नुस्खा, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी और जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। दूसरा घरेलू नुस्खा, गर्म पानी। अगर आपको कंटिन्यूस छींकें आ रही है तो आप गर्म पानी का सेवन कीजिए। उससे आपकी छींकें तुरंत रुक जाएंगी। ना कि सिर्फ छींकें बल्कि आपके गले में जो भी कफ रहेगा वो भी खुलेगा और आप तुरंत सुधार महसूस करेंगी। तीसरा घरेलू नुस्खा है हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दी में नानी और दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि कीटाणुओं से हमारी रक्षा करती है। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में काफ़ी आराम पहुंचाती है। चौथा घरेलू नुस्खा है गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करें। इससे खांसी और जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है और जो गले में इरिटेशन और इन्फेक्शन होता है उससे तुरंत आपको राहत मिलेगी। पांचवा घरेलू नुस्खा है शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले से ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से आपको जुकाम पर काफ़ी राहत मिलेगी। छठा घरेलू नुस्खा, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्ची मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। सातवां जो नुस्खा है वो देखिए अब, आंवला। आंवला में बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में विटामिन सी पाया जाता है जो कि खून के संसार को बेहतर करता है और आंवला में एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं। उसकी वजह से जो इम्यूनिटी पावर होती है वो इंक्रीज़ होती है। आठवां जो नुस्खा है वो देखिए, अदरक व तुलसी। अदरक के साथ तुलसी मिला के पीने से कफ और कोल्ड में बहुत ही जल्दी राहत मिलती है। और आप टेस्ट एनहांस करने के लिए शहद भी मिला सकते हैं। शहद में भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। उसकी वजह से जो आपके इरिटेटिंग थ्रोट है वो आप सूदिंग महसूस करेंगे। नौवां जो नुस्खा है वो देखिए अभी, अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और उसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। 10वां जो नुस्खा है खांसी और कफ कम करने के लिए वो है अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। 11वां नुस्खा, लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में ख़राब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। 12वां नुस्खा, गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय तक के लिए रहते हैं। 13वां जो नुस्खा है वो देखिए, अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी को आराम मिलता है। 14वां नुस्खा, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। 15वां जो नुस्खा है वो देखिए, गाजर का जूस।
सुनने में अटपटा लग सकता है, लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फायदेमंद होता है। लेकिन इस जूस को आप बर्फ़ के साथ मत लीजिए। तो ये थे हमारे 15 घरेलू नुस्खे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।